I would like to welcome all of you today for this session on education as a form of resistance. My name is Soumya and I will be moderating this session today. So first of all, I would like to thank Association for Parivartan of Nation, which is a non-profit organization registered under Society Act 1860. APNA was started by young graduates with an aim to solve and create awareness on some of the most pressing issues in Jharkhand. So a lot of the work done by the organization is aimed towards addressing issues such as climate change, gender inequality, human rights violations, etc. through various types of awareness campaigns. APNA has also been working towards securing right to education admissions for the disadvantaged groups in Ranchi. APNA was started in 2018 with a mission to contribute towards a just society and eliminate discrimination and inequality of any and every kind. So today's discussion on education as a form of resistance is also a step in that same direction. It aligns with the same goal of the organization. And I would also like to inform all of the panelists that today's event is a part of the three-day event called Tribal Echoes, which was started by the organization last year. And the goal of Tribal Echoes is to commemorate the ideals and sacrifices of the folk hero Birsa Munda, who was an Indian tribal freedom fighter who led a tribal movement during British Raj and sacrificed his life fighting for tribal communities. So I would also like to extend my heartfelt welcome to all our panelists for joining us today. It is my honor to be moderating a session with such distinguished guests. So I would like to take this moment to introduce all of you. We have with us today our first panelist, Deepthi Mary Minch, who is a scholar graduated from Jawaharlal Nehru University and Tata Institute of Social Sciences. Her academic and professional interests are concerned with labor, environment, gender, and democracy. She has been working with Lokneeti Center for Study of Developing Studies. She's a regular contributor to an Adivasi media platform, Adivasi Lives Matter. As a member of the Student Council, she has fought over the rising concerns of reducing public fund and exclusion in universities. She's set to research on tribal and their associated issues of environment and development, as she will be pursuing her MPhil in the University of Cambridge from October 2021. Welcome, Deepthi. दूसरी पैनलिस्ट हैं नितीशा खलको, जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के दौलत राम कॉलेज में हिंदी पढ़ाती हैं। उनका शोध विषय आदिवासी समाज और साहित्य रहा है। वे वंचित समाज की समस्याओं पर बोलती और लिखती रही हैं। उनको अपने विचार हम nitishakhalko@gmail.com पर भी मेल कर सकते हैं। And our third panelist is Akriti Karishma Lakra, who is an activist, social worker and academic writer. She belongs to the Orowan Adivasi community from Ranchi, Jharkhand. Her identity as an urban Adivasi comprises of art, literature, experience and philosophy. So once again, a heartfelt welcome to all of you. To talk a little bit about the topic today, as a student myself personally, I feel it's a very important issue to be discussed, considering the crackdown on student movements that we have seen in recent years in terms of public fund cuts or imprisoning student activists on the basis of false charges. So I would like to start the session today with my first question, which is for all the three panelists. So we consider education as both a site of oppression and resistance. And educational spaces in India have predominantly been these cesspools of discrimination against students on the basis of their gender, caste, tribal identity, etc. So considering all of these things and considering how this has been a pattern in Indian universities, how accurate is it to still say that education is a form of resistance? So anyone can start with the answer. Akriti, would you like to start? Yeah. Yeah. So, education as a form of resistance. So, as of now, the sort of education we are receiving is a factory school education, right? Which is something which is very restrictive. We don't have access to a lot of things. We don't have access to opinions. So I studied in a school called Loreto Convent. It is a Catholic school.
So the teachings we had was Catholic teachings as a form, as a part of the curriculum. But initially I realized that it is an Catholic organization, but all the teachers are Savarna teachers. So they perceive us as an outsider, as an outcast who just have this privilege of coming to this institute and getting education. We were always set aside as students who are not good enough, students who are not well-read, students who can't speak English. We were not, we didn't have that space to have an opinion. If the teacher has said something that this is it, then that was patthar ki lakir for us. We couldn't cross that. So this was the mainstream education that we received. And now when we all are doing we have all done our masters, we are doing our further studies. Now we get those spaces where we could say, yes, this is what I have been teaching, this is what I have been taught, and here I don't agree with this point. Here is where I resist. Here is where I take an action to stand for myself, my identity, my choices. We have, as an Adivasi individual, I have been told that I am not good enough for anything. I am not good enough when it comes to academics, and that was my perspective. Till I joined BHU for my bachelor's degree. That changed a different perspective. I was amongst the Adivasi community for a really long time. I was studying in a Catholic institution for a really long time. I was being supervised by Savarna people. I was being supervised by Adivasi individuals who themselves thought I was not good enough. I was kept in a box. Then for graduation, when I went out, I got this opportunity to explore. There, I was not an Adivasi individual, but a normal student who has gone there to perceive her graduation degree. And that is the point when I realized that the sort of epistemic equivalence we have been facing for over years. And then I started discovering myself. I started reading about my history, my people. Then when I went for my master's, which is this Bombay, that was the place where I explored my options, where I got to know how education could be a form of resistance as well as it could be a form of oppression. Individuals like us, we who have created a space in big institutes, premium institutes, as a student, we are exploring that space because that space was not meant for us. By being a part of that institute, by being a part of that particular subject, we have made a space for us. We are trying to overcome the oppression that was imposed on us for ages. It is a form of education, is definitely a form of resistance, because the mainstream education that we are getting is not meant for us. It is not meant for us. This is not what was being taught to our ancestors. The form of education that we received was, as an adult, was Dhumkudiya form of education. But that has stopped because the outsiders thought that these are not something which will help us. These are something which is not meant for the system. So to make us civilized, we are being forced in the mainstream education. And creating a space is a form of resistance. Creating a space, yes. Establishing ideology is resistance and fighting against oppression. Absolutely, absolutely. So, Nitisha, aap bhi kuch bolna chahengi, kuch add on karna chahengi? You're not audible. Mom, you're not audible. You're muted. Yeah. Sabhi ko johar aur jai bhim. Sabse pehle, jo Akriti ne kaha hai, ek convent school se padhna aur सवाल नहीं पूछने की संस्कृति का हिस्सा होना, वो ऑलमोस्ट हम सभी के स्कूल्स का एक बाउंड्रीज के भीतर में यही सिखाया लंबे समय से जाता रहा है. और जो
सवाल नहीं पूछने की संस्कृति है, वो कहीं ना कहीं हम लोग जब तक अपने उस लोकल एरियाज से बाहर नहीं आते हैं, जो एक कह सकते हैं हम लोग हमेशा से स्कूल वही चुनते हैं जो आपके लिए बहुत इजी टू एक्सेस है, आपके लोकेशन से वो बहुत ज्यादा दूरी में नहीं है, तो आप पाएंगे कि उस लोकेशन में आपको कभी भी अलग होना आपको बहुत ज्यादा पता नहीं चल पाता है। लेकिन जैसे ही आप एक यूनिवर्सिटी का प्रीमाइसिस छूते हैं, उस यूनिवर्सिटी के प्रीमाइसिस में आपको ये बात पता चलती है कि आप जहाँ पे थे और आपसे इतर कितने अलग अलग तरह के समाज और उसको मानने वाले लोग रहते हैं जिसके लिए आप बहुत इजीली एक्सेप्टेबल नहीं है। आप उनके लिए अपने दिखने की वजह से, अपने खाने पीने के पैटर्न से, आपके सोचने के रहन ढंग से वो आपसे एक दूरी मेंटेन करते हैं, वो आपकी थाली पर नजर बनाए रखते हैं कि अच्छा टिफिन में स्प्राउट्स आया है, ओ ये आदिवासी लोग तो सब खाना कच्चा खाते हैं, अरे इनके में तो चिकन निकल के आ रहा है, ओ ये लोग कैसे लोग हैं कि कॉलेजेस में स्कूल्स में चिकन लेके आने की कोशिश करते हैं। तो उनको एक हमसे दूरी हमारे बहुत सारे सांस्कृतिक चीजों की वजह से बनती दिखाई पड़ती है। कॉन्वेंट स्कूल में भी जो एक कल्चर रहा है, रांची से मेरी भी पढ़ाई हुई है और उस स्कूल में जिस तरीके से आकृति ने बताया कि कैसे सवर्णा टीचर्स का डोमिनेंस होता है, चाहे आप पा लेंगे कि उसमें बहुत सारे आदिवासी नन भी हुआ करती हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आदिवासी टीचर्स और नन के बीच में भी उन सवर्णास टीचर्स का डोमिनेंस देखने को और महसूसने को मिलता है। और यही चीज आपको ड्यूरिंग स्कूलिंग स्टूडेंट्स के बीच से भी ये बिल्कुल मिलता है, क्योंकि आप टिफिन उन्हीं के साथ शेयर कर पा रही हैं जो आपके सरनेम्स और आपकी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, क्योंकि उनके लिए अगर मेरे टिफिन में बीफ का कुछ बना हुआ लेके गया हुआ है तो वो आपके साथ नहीं बैठ सकती हैं, वो आपके साथ नहीं शेयर कर सकती हैं। तो एक बहुत मेजर फासला तो रहा है, बहुत मेजरली रहा है, जिसको कि बहुत सारे लोग उस दौर में जो स्कूलिंग का दौर है 12th तक आप उतने मैच्योर नहीं होते कि इन सभी चीजों को क्वेश्चन कर सके, उनका हल ढूंढ सके। लेकिन जैसे ही यूनिवर्सिटीज में आप आते हैं ये दबाव लगातार और बढ़ रहा होता है और वहां से आप बोलना सीख जाते हैं, आपको लगता है कि आखिर कब तक आदमी इन तमाम चीजों को बेयर करेगा, सहेगा। और कहीं ना कहीं एक फैकल्टीज के वाया या एक एटमॉस्फेयर के वाया ये तमाम स्पेस क्रिएट हो रहा होता है कि नहीं, आप जैसे हैं जो हैं अपने आप को वैसे बने रहने दे सकते हैं, ये डाइवर्सिटी ही बहुत खूबसूरत चीज है दुनिया में और इस डाइवर्सिटी को ही हमें इंजॉय करना है। सब कुछ एक रंग एक रूप, जब प्रकृति एक जैसी नहीं है उसमें इतनी विविधता है तो हम मनुष्य और मनुष्य की संस्कृति में एक आकीपन या एक रंग देखने की क्यों ख्वाहिशमंद है, क्यों हम एक नारंगी रंग के नीचे आ जाना चाहते हैं, क्यों हम हरा हो जाना चाहते हैं, क्यों हम नीला हो जाना चाहते हैं, बल्कि इन तमाम रंगों से निकल करके बाहर आकर के हम लोगों को ये मतलब आदिवासियत, मुझे जहां तक समझदारी है अपने समाज की, तो आदिवासियों ने हर विविधता बहुत सेलिब्रेट किया है और यही वजह है कि आदिवासियों के साथ में अन्य समुदाय के लोग भी रहते आए हैं, उनका ये एक लिविंग पैटर्न रहा है कि अन्य कम्युनिटीज के साथ वो सहजता के साथ रहते आए हैं। और यही वजह है कि बहुत सारे आदिवासी गांव में इस्लामिक लोग भी रहते आए हैं, वहां पे कुम्हार भी रहते आए हैं, वहां पे राजपूत भी रहते आए हैं, ठाकुर भी रहते आए हैं। तो ये क्लासेस ना हम लोगों को वहां पे ज्यादा देखने को मिलता है, गांव में इतना कुछ अंतर आपको नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन जैसे ही आप शहरों में आएंगे, शहरों में ज्यादा डिविजन्स है, ज्यादा फीलिंग्स है, ओ ये तो सुअर खाने वाले लोग हैं, अरे ये तो बतख खाने वाले लोग हैं, अरे ये तो गाय खाने वाले लोग हैं। तो ये जो समझदारियां हैं हम लोगों ने बना रखी हैं, ये बहुत अजीबोगरीब है। मेघालय में आप चले जाइए, वहां तो एक ही शॉप होता है, अंडा मछली गाय सुअर और तमाम तरह के जो भी मीट्स खाए जाते हैं उनके लिए एक शॉप होता है, लेकिन जैसे ही धीरे धीरे आप नॉर्थ इंडिया आ जाएंगे तो कौन सी मीट पे बात ही नहीं होनी है, ये आप एकदम डाल देते हैं। हम लोगों को जेएनयू में हर मंगलवार को सर्व होता था खिचड़ी, ठीक है, सैटरडे को खिचड़ी सर्व होता था, मंगलवार को हमें कढ़ी चावल और बनाना जरूर सर्व होगा,
तो ये नहीं दिखने वाला जो पैटर्न है, नहीं दिखने वाला जो हम लोगों के अंदर में खान पान थोपने की जो प्रक्रिया है, वो हम लोग हर एक स्तर पर महसूस करते हैं, जिस पर बात की जानी चाहिए थी। और ये मौका हम लोगों को एडुकेशन देता है, ये बहुत बड़ा औजार है हम लोगों को किसी भी प्रतिरोध की संस्कृति से रूबरू कराने के लिए। बिल्कुल बिल्कुल। दीप्ति, would you like to add on to this? मैं दोनों आकृति और नितीशों से सहमत हूँ कि कैसे एडुकेशन स्पेस एक तरीके का ऑपरेशन को एंट्रेंच करते रहा है, परंतु ये एक अपॉर्चुनिटी भी प्रोवाइड करता है। मतलब गोइंग बियॉन्ड द पर्सनल एक्सपीरियंसेस जो हम लोग एक दूसरे स्टूडेंट्स को स्टूडेंट्स के साथ झेलते हैं कि बीइंग डिस्क्रिमिनेटेड ऑन द बेसिस ऑफ फूड या फिर कलर, पर व्हाट इज मोर इम्पॉर्टेंट इज दैट एजुकेशनल स्पेस इज एन इम्पॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन ऑफ द सोसाइटी, एंड देयरफॉर जब हम डिस्क्रिमिनेशन को समझना चाहते हैं तो वी हैव टू अंडरस्टैंड कि कैसे इंस्टीट्यूशनली वी आर बीइंग डिस्क्रिमिनेटेड। Because education is a part of the society, therefore जो भी society में जो भी society के values हैं, discrimination वो जरूर से जरूर educational spaces में भी discrimination जरूर होगा, और इसीलिए the access to the education is highly skewed against the people of marginalized communities। और ये report हुआ है IIT से लेके DHU से लेके हर university में, the representation of SC ST OBC is extremely low and in fact it is being declining, so it cannot be denied that universities want to maintain the status quo of discrimination and oppression। par jis tarike se even Akriti ne kaha aur Nitisha ma'am bhi keh rahi hai ki education that how education needs to provide a space for new ideas or for opportunities where we can experiment and we can pave a path for change, that's what education is, to envisage a better future। So agar hum India history ko hi dekhe, universities ne students ko opportunities provide kiye hain to learn and struggle against colonialism and be a part of independence movement, so aur chahe wo Ambedkar ho ya Jaipal Singh Munda ho, leaders have endorsed education as a tool of resistance। In universities such as Cambridge and Oxford, statues of racially biased colonists have been taken down by the students, so ye bhi kaha ja sakta hai ki educational school se start hokar, because it is one of the most earliest because it is the earlier socializing institutions, when people of historically oppressed groups such as women, Dalit, tribals enter and study in schools and colleges, that participation itself is a sign of resistance, because they were not previously allowed there। But we have to move beyond just mere representation, and we have to, because the representation, it's not just about being there, it's also about changing the whole discourse of discrimination that is maintained by ek system ke तहत jisko jo maintain hota hai, to bas wahan education space mein reh ke wahan padh ke universities resistance nahi provide kar sakti hai। We have to consciously hame ek idea shape karna hai ki kaisa university hona chahiye। Matlab aap dekh lijiye ki starting from the process of ki what the admission process is, how much is the cost of entry, entrance examination, what is the method of entrance examination, do they allow various students to take exams in various languages, how much is the fees, ye sab factors, what is the method of assessment, kya wo bas do they just require rote learning, or do they actually allow the students to think, and on what basis are they judging, like is it just on the basis of ek student against the other, matlab merit basis hai, or the student is being judged by their own self ki wo kahan se kahan tak progress kiya hai, so all these things constitute a very institutional strong problem। And one very important thing ye bhi hai ki resistance tabhi aata hai jab different communities interact karte, jinke ideas ya fir interest abhi
जरूरी नहीं कि सेम हो. इसलिए इसलिए ज्यादातर ऐसा होता है कि शायद अर्ली जैसे स्कूल्स में उतने ज्यादा रेसिस्ट मतलब उस समय मेजॉरिटी भी नहीं होती, परंतु जैसे मैंने आई हैव स्टडीड इन बोथ प्राइवेट एंड पब्लिक इंस्टीट्यूशन एंड आई रियलाइज द पीपल हु आर कमिंग टू पब्लिक इंस्टीट्यूशन सच एज JNU, the diversity of people is much more. There are powerful people, elite people coming, and also there are people coming from most remote villages of India, from most backward communities. So ye jo interaction hota hai of different communities, of different ideas, then a conflict, a friction starts, not necessarily among the students themselves, but through exchange of ideas, and that would create a space for resistance. डेफिनेटली एंड आई थिंक जैसे अभी नीतीशा ने भी बात करी कि किस तरह से एक ही तरह के वेज खाने को प्रमोट किया जाता है इन सब यूनिवर्सिटीज़ में. बहुत ही छोटी छोटी चीज़ें बहुत ही सटल तरीक़ों से एक ब्राह्मणवाद को प्रमोट किया जाता है. जैसे लास्ट वीक भी न्यूज़ में चेन्नई का एक बहुत ही renowned school, तो teachers के against there were allegations of sexual abuse, there were allegations of oppressor caste students using caste slurs against oppressed caste students, and also practices such as if students bring meat in their lunch boxes, they're supposed to sit separately, मतलब अलग से उनको class के बाहर बैठ के खाना है, उन बच्चों के साथ नहीं खाना है. तो ऐसे मतलब छोटी छोटी चीज़ें ऐसी रहती हैं जिससे हम देखते हैं कि कैसे education system में ब्राह्मणवाद पूरी तरह से मतलब ब्राह्मण बच्चों के एक्सपीरियंसेस को ही एक नॉर्मल एक्सपीरियंस बना दिया जाता है. तो मेरा अगला क्वेश्चन भी इसी के बारे में कि किस हद तक हम बोल सकते हैं कि हमारा एजुकेशन सिस्टम डिज़ाइन किया गया था ब्राह्मण लोगों के या ब्राह्मणों के लिए, और किस हद तक इट्स नॉट अकोमोडेटिव फॉर अंडर प्रिविलेज स्टूडेंट्स, एंड वॉट आर द वेज इन विच दैट मैनिफेस्ट. सो नीतीशा आप बोलना चाहेंगी? मैम यू आर म्यूट. या सौम्या, जो सवाल है कि ये जो एकेडमिया है ये सिर्फ और सिर्फ ब्राह्मणवाद ने अपने कब्जे में बहुत लंबे समय तक रखा, और इसको हम कह सकते हैं कि अगर ब्रिटिशर्स नहीं आए होते तो ये अब तक उनके ही हिस्से होता, ये इसको नकारा नहीं जा सकता. या अभी जो एक डाइवर्स पॉपुलेशन दिखाई पड़ता है एजुकेशन पा सकने की स्थितियों में, तो वहां पे हमारे पास जब संस्कृतों के पुराने ग्रंथों को हम देखते हैं, जिसको कि आप पुराना कह लेते हैं, बहुत पीछे आप हजारों साल पीछे चले जाते हैं, वहां पे ब्राह्मण वुमेन को भी पढ़ने का राइट नहीं था. वहां पे जितने भी नाटक के पात्र आते हैं उन नाटकों में जो ब्राह्मण वुमेन है वो संस्कृत नहीं बोल सकती हैं, तो उनको आइदर पाली बोलना होता है या प्राकृत बोलना होता है. अब आप एक ऐसे परिवार की कल्पना कर लीजिए जहाँ पे कि आपको स्पेनिश आती है, आपके पापा को स्पेनिश आती है, और वहाँ के मेल स्पेनिश में बात कर रहे हैं, और मदर क्योंकि भोजपुरी स्पीकिंग है तो वो अपने जो हस्बैंड है उससे भोजपुरी में इंटरेक्शन कर रही है, और बच्चे से भोजपुरी में इंटरेक्शन कर रही है, और जो बेटा और जो बाप है वो आपका स्पेनिश स्पीकर बना हुआ है. तो मतलब एक अजीब सा वातावरण क्रिएट हो जाएगा जो हम लोग नॉर्मली घरों में प्रैक्टिस करते हैं, और वो बहुत आम भी नहीं है, बहुत स्वाभाविक भी नहीं है. आप सेकेंड और थर्ड लैंग्वेज बिल्कुल चुनते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपकी डिपेंडेंसी उस मातृभाषा में, उस मदर टंग के टुवर्ड्स ज्यादा होती है. तो यहाँ पे हम लोग इस चीज को महसूस कर सकते हैं कि ये जो एक स्ट्रक्चर बना रखा था कि कौन कौन सी भाषा बोल सकता है, नहीं बोल सकता है, जिसमें कि उनकी खुद की अपनी महिलाएं शामिल थी ब्राह्मणों की, तो ये एक ऐसा असमानता को प्रैक्टिस करने वाला समाज रहा है जिसको कि इसको करके बहुत मतलब जो एक पावर का सेंस उनको डेवलप होता है कि पर्टिकुलर इंग्लिश जानने वाले ही नॉलेजेबल होंगे, स्पेनिश जानने वाले ही नॉलेजेबल होंगे, या जो भी डोमिनेंस ऑफ लैंग्वेज एक देखने और दिखाने की कोशिश की जाती रही है. तो एकेडमिया में भी ये डोमिनेंस भाषा के माध्यम से भी रहा है, एक खास जातियों के वर्चस्व से भी रहा है, और एक खास तबके के हिस्से ही ये रहा है. तो हम लोगों को इस बात को गौर करने की जरूरत है कि जब भी हम लोग इस चीज पर बातचीत कर रहे होंगे तो हम लोगों को जो
साहू जी महाराज हैं, चाहे आपके फूले दंपति हैं, इनके जो रोल है, इनके जो कॉन्ट्रीब्यूशंस है, उन सबको भी सामने जब रखते हैं तो हमें लगता है कि फाइटर्स हम लोगों की सोसाइटी में एक लंबे समय से रहे हैं और इन फाइटर्स की कॉन्ट्रीब्यूशंस को आज हमारे करिकुलम में कोई स्पेस नहीं मिलता है और हम लोग जो भी चीज जान रहे होते हैं इतना अजीबोगरीब बातें जान रहे होते हैं कि भारत की खोज किसने की, तो वास्को डी गामा ने की, अमेरिका की खोज किसने की, तो जो चीज ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है उसकी खोज करने का दावा करने वाला जो भाषा है वो हमारे जहन में पढ़ाया जाता रहा है और हम लोग उसी तरीके से मतलब डेवलप हो रहे होते हैं। अभी लॉकडाउन में मैंने मालगुड़ी डेज के एपिसोड्स देखना शुरू किए हैं जो आर के नारायण की बहुत फेमस रचना रही है और उस मालगुड़ी डेज का एक एपिसोड मैं आपसे डिस्कस करना चाहूंगी जहाँ पे एक पादरी है जो बच्चों को पढ़ा रहा है और वो पढ़ा ये रहा है कि तुम्हारे कृष्णा के तो इतने सारे अफेयर्स रहे हैं और तुम लोग बुद्ध पूजा करने वाले गलत लोग हो, हमारा क्राइस्ट के पास आओ, हमारे क्राइस्ट को देखो तो वही आपको एंजल से मिला सकता है, वही स्वर्ग ले जा सकता है। और क्लास में जो पढ़ाया जा रहा है उसका जो पूरा मोरल था वो आपको हिस्ट्री के नाम पे आपको पूरा ब्रिटेन की हिस्ट्री पढ़ाई जा रही है, ब्रिटेन का समाज पढ़ाया जा रहा है। तो भारतीय शिक्षा व्यवस्था का जो इतिहास है और उसके सिलेबस को अगर हम देखने की कोशिश करें, और एजुकेशन जब अंग्रेजों के माध्यम से भी आया तो उन लोगों ने जो पढ़ने पढ़ाने की कोशिश की थी वो पूरे तरीके से उन्होंने यूरोप को पढ़ाना शुरू किया था। उन्होंने यहाँ के सब चीजों को खराब बता करके वहां की सारी चीजों को बहुत अच्छा बताने की कोशिश की गई थी। तो उस समय वो जो बच्चा है, स्वामी नाम का कैरेक्टर है, आर के नारायण का जो पात्र है, वो रेजिस्ट करता है अपने पादरी टीचर को कि नहीं आप ऐसा गलत कह रहे हैं, हमारे यहाँ सिर्फ यही नहीं है, हमारे यहाँ कुछ ये है। उस पर पादरी उसको बहुत बुरे तरीके से कान ऐंठते हुए दिखाया गया है। तो किस तरीके से मिशनरीज को डेमोनाइज करने का एक पूरा एक राइटिंग का सेटअप भी दिखाई पड़ता है, क्योंकि क्रिश्चियनिटी एक माइनॉरिटी ग्रुप है, वो आप कैसे नहीं है वो आप उसको देखने की कोशिश कीजिए, तो क्योंकि उनके होली जो प्लेसेस हैं वो आउट ऑफ इंडिया हैं, तो इसलिए आप मुसलमान और ईसाइयत पे हमेशा हमले करते रहे हैं। तो आप पाएंगे कि बहुत कुछ है जिसको कि देखने को मिलेगा। और वही जो शिवप्रसाद सितारे हिंद नामक व्यक्ति थे जो ब्रिटिश टाइम पीरियड में 1850s के दौर में स्कूल ऑफ इंस्पेक्टर की पोस्ट में है और वो क्वेश्चन करते हैं कि मेरे भारतीय बच्चे अगर यूरोप की सारी चीजें पढ़ रहे होंगे तो वो तो कभी भी भारतीयता के साथ नहीं पल बढ़ रहे होंगे, तो मुझे इसको अपोज करना चाहिए। और उन्होंने एक ऑब्जेक्शन क्रिएट किया तो अंग्रेजों ने कहा ठीक है हम आपके भारत को पढ़ाएंगे, दीजिए मुझे किताबें, दीजिए मुझे वो लेखक, दीजिए मुझे वो टेक्स्ट बुक। तो अकेले शिवप्रसाद सितारे हिंद ने लगभग 50 से 53 किताबों की रचना खुद में की हिंदी में, और वो किताबें हिंदी बेल्ट में जो आपका सेंट्रल प्रोविंस था वहां पे ये पढ़ाया जा रहा था। तो एक मेजर कॉन्ट्रीब्यूटर को हम लोगों ने बस इसलिए एक्नॉलेज नहीं किया हिंदी लिटरेचर में क्योंकि उन्होंने आम जन की भाषा का इस्तेमाल उस टेक्स्ट बुक को रचने में किया, उन्होंने संस्कृत निष्ठ हिंदी नहीं अपनाई बल्कि जो अरबी फारसी से बंधी हुई हिंदी थी उसका प्रयोग उन्होंने किया। तो आप देखेंगे कि हमारे हिंदी के जो एक पूरा एकेडमिया का जो कल्चर भी रहा है वो भी बहुत एंटी मुस्लिम रहा है, वैष्णविज्म को प्रमोट करने वाला रहा है। तो ये जो चीज थोपने की प्रक्रिया, हम लोग राम और कृष्ण से बाहर कविताओं को सेलिब्रेट नहीं कर पा रहे होते हैं, या मॉडर्निटी के नाम पे, एक प्रगतिशील आंदोलन के नाम पे हम लोग बहुत हद तक कुछ अनुवादों को यूरोप से आए हुए पश्चिमी थॉट के विचारकों को अनुवाद करके पढ़ा देते हैं आलोचना के पेपर में। तो ऐसे नहीं चलेगा। बंगला का लिटरेचर, संथाली का लिटरेचर, तमिल का लिटरेचर, जो मणिपुरी में लिखा जा रहा है वहां का लिटरेचर, इसको हम लोगों ने कभी भी अपने इस सो कॉल्ड भारतीय देश के एकेडमिक जगत में हमने कहीं भी शामिल नहीं होने दिया। आपको तीन भाषाओं की पढ़ाई करानी कंपलसरी की, हम लोग जानते हैं त्रिभाषा सूत्र स्कीम के तहत हम लोग तीन भाषाएं पढ़ते आ रहे हैं स्कूल से लेके आज तक, और उन तीनों में विकल्प के तौर पे देखें हिंदी अंग्रेजी के साथ में हमेशा आप चाहो ना चाहो आपको संस्कृत दिया जाता रहा है।
आप संस्कृत से संबंध रखते हैं नहीं रखते हैं, लेकिन उसको सर्वाइवल का एक जगह बना करके उसको हमेशा से उससे रोटी बनाने की कोशिश की गई। हम अपनी आदिवासी भाषाओं के लिए क्यों नहीं ये काम कर पाए? हमने क्यों सवाल नहीं किया कि हम कुड़ुक पढ़ना चाहते हैं, हम संथाली पढ़ना चाहते हैं, हम मैथिली हैं, हम मैथिली पढ़ना चाहते हैं, हम नोमैड्स हैं, हम हमारे पास जो अपनी भाषा है हम उसे पढ़ना चाहते हैं। तो बहुत सारे प्रश्न हैं जो इस पूरे एजुकेशन सिस्टम में उन्होंने पूरे तरीके से जो वो चाहते हैं वो हमें पढ़ा रहे हैं, वो हम पढ़ रहे हैं। शुक्रिया। दीप्ति, क्या आप भी कुछ बोलना चाहेंगी इस बारे में? ब्राह्मणवाद की क्या मैनिफेस्टेशंस रहे हैं हमारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में? यू आर ऑन म्यूट दीप्ति। हाँ, द ओरिजिन ऑफ एजुकेशन, एजुकेशनल स्पेसेस या फिर स्कूल्स, ये इट हैज बीन इन ब्राह्मणिज्म, एज इन इट वाज इनिशियली, मतलब जिस तरीके का सिस्टम विच इज बीइंग रेप्लिकेटेड या कंटिन्यूड टुडे, इट इज डायरेक्टली अ रेप्लिका ऑफ द सिस्टम विच वाज इनिशियली, बिकॉज लाइक initially it was to educate the brahmins in scriptures, and it's not just and education spaces emerging from religious institution, it's not just a case of India, but even in west, in Europe, in the medieval times, it was in association with the church that the educational spaces were created. So and when educational spaces is mixed with religion, it definitely does create a very restrictive kind of system. So jis tarike ka similarity, if you want to trace the similarity between the initial between Brahmanism and the education spaces, we can see that Brahmanism, yeah, which basically is caste, because it is the interest of the Brahmins, yeah, fir upper caste, who want to maintain the caste system of a hierarchy. So, what is important is that both caste system and the today's educational institutions, they are concerned with maintaining a strict structure, and they want to do it through norms, through codes. And if and to ensure ki codes, ye structure follow ho rahe hain, there is a very strict surveillance on students, on faculty, on the what is being taught, what material is being circulated. Like you might be aware that there was once a news that it will be surveillanced what students are putting up on their Facebook accounts. So this kind of surveillance, and if there is a person who breaks a rule, they are met with very strict punishment. And this is very similar to what Brahmanism had. Jab bhi koi rule break karega, they were supposed to be met with dehumanizing punishment. They will be ostracized. Unko ek jo village ka ek community hai, usse bahar रहना होता है। और इसका भी एक कॉनोटेशन जो एक आदिवासी समाज से मिलता जुलता है कि बाहर में विलेज के बाउंड्रीज के बाहर में, इट वाज द आदिवासी, द ट्राइबल्स, द फॉरेस्ट ड्वेलर्स, जिनको कास्ट सिस्टम तो एक्नॉलेज ही नहीं करता था, उनको ऐसा समझता था कि दे आर द वर्स्ट काइंड ऑफ पीपल, एंड उनको नेचर या फिर मतलब बहुत ही बुरे प्रकार के प्राणी का एक कैटेगरी दिया गया। तो इस तरीके से लाइक व्हेन द एजुकेशन सिस्टम टुडे इज वांटिंग टू मेंटेन अ वेरी स्ट्रिक्ट स्ट्रक्चर, वांट्स टू सर्वेलियंस एंड वांट्स टू मेंटेन अ हायरार्की एंड पनिशेस द स्टूडेंट्स फॉर क्वेश्चनिंग वेर इट डज नॉट प्रोवाइड अ स्पेस फॉर फ्री थिंकिंग, देन इट सर्टनली इज नो डिफरेंट दैन अ ब्राह्मणिकल सिस्टम। And other thing which I found interesting about what Nitisha was saying about language, ki kaise language is a very important instrument through which to express power, to express domination, to dominate and influence. So language ki ye baat hai ki
one would love to indulge in language because uska ek practical practical outcome bhi hona chahiye. So now the institutions and the governments, there are a lot of Sanskrit institutes, there are a lot of French centers, Latin centers, but it's also to ask ki kitne sare adivasi language ke centers hain. So if job, basically if job and employment is not being created in indigenous language ya fir in which in areas that we want to preserve, then definitely slowly and gradually these the indigenous community ya fir jo hamesha se hamari knowledge system se invisible raha hai wo zarur mar jayega. So it is very important ki hum in cheezon ko yaad rakhein and we strive to through education we strive to include them ya to we include them or we drastically change this system, because we always say we want to include. So when we talk about inclusion, it kind of denotes that system A or the mainstream, that is the important, that is a correct system, and something needs to be included in that. So jo include ho raha hai, jo bahar se aa rahe hain, matlab jo adivasi aa rahe hain, dalits aa rahe hain, ya women aa rahe hain, cis women aa rahe hain, trans women aa rahe hain, these are the people jo important nahi hai par hum ab unko la rahe hain. To hame ek kis tarike se hum in ideas ko articulate bhi karte, ye bhi bahut ek important cheez hai jis pe hame sochna hai, jin pe hame definitely there is no way to get everything right at the very moment, but it's very important to have to keep these things in mind and continue to find answers to such questions. Definitely, like I completely agree with you, because articulation abhi ek marker ban gaya hai. Even articulation in Hindi or articulation in English, if you are a good orator, then that means you exercise political control and hence social control as well. And there are also things like, you know, Nitisha was saying about how even Brahmin women are disadvantaged within this system, wherein we see there are curfew timings for girls' hostels, there are dress codes for girls in all of these institutes. So Akriti, building on that, what would you like to say? Yeah, so I would like to start with aisa nahi hai ki hamare yahan hamare community mein hamare culture mein schooling ka concept nahi tha. Wo tha, wo exist karta tha, log practice bhi karte the, just because wo mainstream se क्लोज नहीं था उनका कॉन्सेप्ट, हमें बोल दिया क्या हमारे प्रैक्टिसेस बारबेरिक है, हमारे जो टीचिंग मेथड्स है वो काफी ऐसे बुरे हैं, बच्चों को ये नहीं सिखाना चाहिए. आई रिमेम्बर व्हाइल रीडिंग एन आर्टिकल आई केम अक्रॉस द धुमकुड़िया फॉर्म ऑफ स्कूलिंग, जो कि टीनेज बच्चों को दिया जाता था, उन्हें सेक्स एजुकेशन दिया जाता था. When the time जब mainstream education में sex education का concept ही नहीं था, अभी people are going back to the same form of education. Now people are concerned with talking about sex, talking about safe sex practices, and ये सब हमारे communities में पहले से practice होते जा रहा था. Just because the mainstream media, mainstream education format, उनको लगा कि ये सारे practices is not something we relate to, उन्होंने हमें ban कर दिया, and उनका जो education system है वो हम पर impose किया गया. So हमारे में ऐसा कुछ नहीं था कि we had some certain dress codes, लेकिन जैसे हम mainstream education sector में आ जाते हैं, institutes में आ जाते हैं, I remember school जाते time में we had this कि 4 inches above the knee skirt होना चाहिए, your socks should be up, you should wear a short, and वैसी वो बिल्ड होने लगा. आई रिमेंबर व्हेन आई वेंट टू बीएचयू फॉर माय बैचलर्स, हमारा जो कॉलेज था वो महिलाओं के लिए अलग था और पुरुषों के लिए अलग था. सो मैंने अपना बीए फिलॉसफी में किया था, बट मुझे कॉलेज मिला था महिला महाविद्यालय जो बस महिलाओं के लिए था. आई रिमेंबर हॉस्टल में हमारा कर्फ्यू टाइम था 8 बजे, हम शॉर्ट्स नहीं पहन सकते थे हॉस्टल में, हम मेस में शॉर्ट्स पहन के नहीं जा सकते थे, हम मोबाइल फोन यूज नहीं कर सकते थे, अगर हमें से बाहर भी नहीं जा सकते थे, अगर इमरजेंसी में मुझे कहीं लेट हो गया तो उसके लिए एक एक्सप्लेनेशन रेडी करना रहता था, पेरेंट्स का परमिशन लेना पड़ता था.
सो इट्स नॉट जस्ट कि एक ब्राह्मणिकल सोसाइटी हमें कंट्रोल कर रहा है, इट इज जिसके पास पावर है वो कंट्रोल कर रहा है. व्हेन यू टॉक अबाउट झारखंड टू बी स्पेसिफिक, यहाँ पर ही मिशनरीज डोमिनेट कर रही है. ऑल द गुड स्कूल्स आर मिशनरीज. आई स्टडी फ्रॉम अ मिशनरी स्कूल, आई एम अ कैथलिक एंड आई एम नॉट सेइंग कि वो हमारे लिए कुछ नहीं किया, बट दीज पीपल हैव द पावर टू ओप्रेस. सो अब ये ओप्रेशन आ जाता है आदिवासियों के बीच में, जो कैथलिक्स है और नॉन कैथलिक्स है. जो हमारे भाई बहन जो सरना प्रैक्टिस कर रहे हैं, उनका एक्सपीरियंसेस अलग रहता है ऐसे मिशनरी स्कूल्स में. हमारा एक्सपीरियंस अलग रहता है. टीचर्स की साइड से, जो सवर्णा टीचर्स है उनके टाइप साइड से जो ऑपरेशन रहता है, दैट इज समथिंग वेरी डिफरेंट. जो मिशनरीज की साइड से ऑपरेशन रहता है, दैट इज समथिंग वेरी डिफरेंट. बहुत सारे केसेस हुए हैं जहाँ पर नॉन आदिवासी पीपल, सॉरी, नॉन कैथलिक आदिवासीज हैव बीन फोर्स्ड टू कन्वर्ट टू क्रिश्चियनिटी बिकॉज ऑफ बिकॉज दे वुड गेट गुड स्कूलिंग. So I think I'm the third generation जो एक Catholic religion follow कर रहा है, but before that वैसा नहीं था. My grandparents they went into this religion क्योंकि उनको लगा कि this is a scope जहाँ पर ही हम we could uplift ourselves, we could establish a good surrounding for our children to learn. They would have a scope to get education. लेकिन यहाँ पर ही मेरे ही गांव में सरना भाई बहन है, उनको वही स्कूल में एडमिशन नहीं मिला क्योंकि वो क्रिश्चियन नहीं थे. सो इट इज नॉट अबाउट अ पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ पीपल ऑप्रेसिंग, बट इट इज अबाउट पीपल हु एक्चुअली हैव द पावर टू ऑप्रेस. डेफिनेटली. एंड सो नितीशा भी अभी बोल रही थी कि जो इनको पढ़ाना है ये हमें पढ़ाए जा रहे हैं, मतलब जो भी नैरेटिव है वो अपने आप ही बना रहे हैं. वट एवर दे वॉन्ट टू टीच, इफ दे हैव एक्सेस एंड कंट्रोल, दे आर टीचिंग इट लाइक दैट. सो इवन इन द रिसेंट ईयर्स वी हैव सीन कि जो हमारी रूलिंग पार्टी है. कैन आई इंटरप्ट? या या श्योर. आई वांटेड टू ऐड अनदर थिंग. इवन व्हेन वी रीड अबाउट ट्राइबल फ्रीडम फाइटर्स, ऑल वी रीड अबाउट इज मेन. जयपाल सिंह मुंडा, बिरसा मुंडा, वेर आर द फीमेल्स? यहाँ पर बहुत फीमेल फाइटर्स रही हैं. वी सेलिब्रेट अ होल फेस्टिवल डेडिकेटेड टू वुमेन, जनी शिकार. वी डोंट टॉक अबाउट जनी शिकार. ये एपिस्टेमिक वॉयलेंसी है. हमारे ज्ञान के साथ, हमारा सोर्स ऑफ नॉलेज के साथ खिलवाड़ हुआ है. ये पितृसत्ता का खेल है. पुरुष जो बताना चाहते थे वो बता रहे हैं, हमारी महिलाओं के बारे में हमें नहीं पता है. हम सिद्धू कानू की बात करते हैं तो हम फूलो जानो की बात नहीं करते हैं. क्यों नहीं करते हैं? दे हैड इक्वल पार्टिसिपेशन. हम जनी शिकार के बारे में बात नहीं करते हैं. लोगों को पता नहीं है, बच्चों को पता नहीं है जनी शिकार क्या होता है. Definitely. I think until this conversation, even I wasn't aware of this. So, like you said, it's सिर्फ ब्राह्मणवादी नहीं पर पितृसत्ता के कारण भी ऐसी कई चीज़ें होती हैं जिनका invisibilization हो जाता है. इतने सारे हमारे freedom fighters रहे who have been from oppressed castes, who have been from tribal communities, who have been women, but we don't talk about it. So even in the recent years, जो हमारी ruling party है उन्होंने, there have been rallying cries about, you know, deleting chapters on Mughal leaders and, you know, completely like deleting an entire part of history to that serves their agenda to demonize one particular community. So as educators, as students, how do we fight back against this? Deepthi, would you like to take that question? So, fight back, it is very essential कि हम समझें कि what is education, और we need to diversify the जो भी पढ़ाया जा रहा है. One way to understand is कि we have to always be open to critical questioning. We cannot accept blindly whatever is being taught. अभी जैसे ड्यू टू द बिल्डिंग ऑफ द न्यू पार्लियामेंट, जिस तरीके से नेशनल म्यूजियम का शिफ्ट बात हो रही है कि उसके मटेरियल्स अब ओल्ड पार्लियामेंट में जाएंगे और वहां पे म्यूजियम बनाया जाएगा. सो दीज काइंड ऑफ क्वेश्चंस आल्सो आस्क अस टू इट
poses a fear ki aise jo struck aise processes mein there is a very much high chance of losing information, losing the most valuable resources. The archaeological department said that ki Harappa civilization was a completely vegetarian civilization jisme pulses ka upyog hota tha, but there has been find it was ki ek food fest tha organized hui thi jisme the diet was completely based on pulses and cereals. Wahan pe there was no fish, there was no meat, but history from Harappa has it has said ki there was huge consumption of meat, so because that was one of the initial processes through which domestication of animals started, chicken, poultry, fish. So ye sab we have to remember ki we have to maintain a link with our history. We have to intergenerational, not just intergenerational but inter community transmission of knowledge bhi bahut zyada zaruri hai. You learn from me, I learn from you, I learn from my parents, I will also learn from the future generation. So it has we have to be open towards learning from each other. Aur isi process mein we also need to devise new methods of preserving the history. So technology is one of the very important methods jisse the history of jo bhi the attacks jo ho rahe hain on the maintained education usse bachaya ja sakta hai. Like there are a lot of writers people from the Mizoram area who have created softwares to like a digital dictionary of their language. Aur isi processes mein we also need to diversify ki hum education ya fir curriculum ya content se kya samajhte hain, because we cannot become very hopeless ki acha our sources ya fir our content is being destroyed, kyunki bahut sare alternative sources of नॉलेज भी हैं, जैसे पेंटिंग्स हो गए, म्यूजिक हो गए. और ऑल्दो देर इज अ फिनोमेना ऑफ अप्रोप्रिएशन जहाँ पे वर्ल्डली के पेंटिंग्स का अप्रोप्रिएशन या फिर द इंडिजिनियस कम्युनिटी ऑफ लैटिन अमेरिका उनके हेड गेयर का अप्रोप्रिएशन होता है, एंड देर इज नो मेंशन कि where is this tradition, where is this style of wear of a wearing is coming from, and it is simply being incorporated in our fashion by the companies to make money. But while such a disproportionate and unequal relation is being maintained between the tradition of the tribals and what profit companies derive from it, but as learned and as conscious being, we have to see it as a hope to question the people ki where have you derived this article from, are you giving them due recognition, and so these kind of questions need to be asked. And jaise ki even Andaman ke tribes ho gaye, their knowledge system while jab 2004 mein tsunami aayi thi, it was most of the urban spaces jo the they were destructed, but it was the Sinhalese ka knowledge system by tracing the ants, they could identify ki there is something wrong, some calamity is about to come. So these kind of knowledge, and then of course the diverse knowledge system of plants ya fir of ecology, these knowledge system is needs to be preserved, and I think that can be done only when we incorporate different ideas, different methods of preserving, and there is a great exchange between different people and different organizations.
Definitely, I absolutely agree with you. And there has also been a blatant distortion of facts where the Hindu mythology is presented as the history, and it is presented as something that is jo bahut hi scientific hai, and it has solutions for all of our modern day problems. So, Akriti, what would you say about this, you know, manipulation of facts to serve the ruling classes, basically? See, I did my bachelor's in philosophy. So while doing my bachelor's, I came to know that there are 33 variations of Mahabharata. ठीक है? तो हर variation में story change होते जाता है. 23rd variation या 22nd variation तक कृष्ण था ही नहीं. And then Krishna आ गया out of nowhere. So these people had the power to manipulate any knowledge. And these people had access to writing materials, reading materials, scholars, different travelers. आदिवासी population का problem हो जाता है कि हमारे पास हमारा जो भी knowledge है, it's not written, orally transmit होता है from one generation to the other. If we talk about Adivasi history, Adivasi origin, we won't get books on that. Jo hame books bhi milenge, it is from a outsider lens. Unhone kaise perceive kiya, unhone hame kaise observe kiya, is cheezon ko leke wo log likhenge book. One of my senior wrote his master's dissertation on culture and meaning. In his research, I got to know that there is a Khadiya song called Tibet Beru Dagna Dagna, which talks about the migratory story of the Khadiya tribe. Ki wo log Tibet mountain se chhota Nagpur kaise pahunche hain. So yeah, we need to step back and we need to look for alternative methods of research, alternative methods to create a knowledge space. We should not just be dependent on what has been written, but personal experiences of individual. Ek gaon ka ek story hota hai. Those are in the forms of music. Those are in the form of paintings. We don't acknowledge that enough. We need to take a step back, acknowledge those things, and add that to the knowledge system that is present. जब कि हम मुगल्स की बात करते हैं तो हमारा अभी जो सेंटर है सेंट्रल गवर्नमेंट है दैट हैज दिस आइडियोलॉजी ऑफ ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया इनटू अ हिंदू नेशन हिंदू राष्ट्र सो दे आर डूइंग थिंग्स दैट विल बेनिफिट देम बट थिंग्स हैव बीन रिटन अबाउट द मुगल्स वी हैव monuments, we have scriptures, we have photographs, we have n numbers of things that will tell ki Mughals the yahan, Mughals ne itna itna kaam kiya hai. That is there in the history. They could do this ki wo log completely, they could erase all this. But there are instances, research have been done, papers have been written, people could definitely go back track and say ki yes, this happened at this particular point of time. But when it comes to the Adivasi population, we don't have access to all those materials. So it creates a barrier for us to learn our religion, our culture. Hamare dada ji jo practice karte the, we are not practicing the same thing. Even abhi jo marriage ceremony ho gaya, that is a mixture of the Catholic ceremony, the Hindu ceremony, some other cultural ceremonies. We don't have access to what was ours. This is because of the lack of transmission between two generations. And just because we don't acknowledge oral narratives enough. So that creates a different section of problem. Yeah, definitely. Like, I think in academia, there is an intellectualization of things where if it's a written word, if it's a research paper, you take things more seriously. Like, if there is a folk song, if there is folklore, aur usi ke upar research paper kisi ne likh diya, to wo zyada seriously liya jayega, ya usko zyada representation milega. So, Nitisha, isi ke baare mein aap kya kehna chahengi? Ki matlab jo manipulation ho raha hai, usme hum dekhte hain ki kaise education ko oppressive tool ki tarah use kiya jata hai. To jaise aapne pehle bhi bataya ki kis tarah se Malgudi
डेज में बच्चों को ये सिखाया जा रहा है कि आपके जो भी भगवान है, आपका जो भी बिलीफ सिस्टम है वो बेकार है, तो आप इसके बारे में क्या बोलेंगी? नितिशा आप म्यूट पहन। मैं अपने कुछ लिविंग एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूंगी जिससे कि चीजें खुल जाएंगी और शायद जो सवाल बन के आए हैं सामने उसका उत्तर निकल पाएगा। मैंने एमफिल्म में एडमिशन के दौरान जेएनयू में अपना रिसर्च सिनॉप्सिस जब प्रेजेंट किया लोगों के सामने, तो मेरा टाइटल था पगहा जोड़ी जोड़ी रे घाटों में आदिवासी स्त्री का एक जीवन, स्त्री जीवन आदिवासी स्त्री का जीवन। मैंने इस टॉपिक पे जस्ट एक प्रपोजल बना के ले गई थी। तो जैसे ही मैंने बोला कि पगहा जोड़ी जोड़ी रे घाटों में आदिवासी स्त्री का जीवन, तो उन्होंने मुझे जो सेंटर के हेड थे उन्होंने रोका। उन्होंने मुझसे कहा कि स्टॉप स्टॉप स्टॉप, तुम बांग्ला क्यों बोल रही हो, ये हिंदी का सेंटर है। तो फिर मैंने कहा सर ये बांग्ला नहीं है, ये रोज केरकेट्टा हमारे झारखंड की एक बहुत बड़ी साहित्यकार है, ये उनका कहानी संग्रह है और उसका टाइटल है ये पगहा जोड़ी जोड़ी रे घाटों। ये बेसिकली एक मुहावरा है खड़िया में, जिन जो मतलब लाइन बनाकर की जो वाइट पक्षियां साथ में चलती हैं और एक डोरी जैसा दिखाई पड़ता है उसको लेकर के ये मुहावरा बहुत फेमस है और उन्होंने इसी को अपना टाइटल दिया हुआ था। तो पगहा जोड़ी जोड़ी रे घाटों जो टाइटल है उससे हिंदी सेंटर अपने आप को अकोमोडेट नहीं कर पा रहा है और वो बोल रहे हैं स्टॉप स्टॉप स्टॉप, बांग्ला बोलना बंद करो, ये हिंदी का सेंटर है। तो मुझे ये समझ में आया और फिर वहां पे उस सेट में हमारे कुछ प्रोफेसर थे जो झारखंड में एक्टिविज्म कर चुके हैं लंबा, उन्होंने बोला कि सर ये रोज केरकेट्टा की एक बहुत फेमस कहानियों का संग्रह है, उस पर इसका प्रेजेंटेशन है और ये हिंदी में लिखी गई कहानियां हैं, सो हम लोग इसको सुन सकते हैं, इसको हम एज अ रिसर्च प्रपोजल ले सकते हैं, बात कर सकते हैं इस पर। तो खैर उनके उस सीनियर टीचर के ऑब्जेक्शन के बाद मेरे जो सेंटर ऑफ इंडियन लैंग्वेजेस को चेयरपर्सन थे वो थोड़ा सा काम डाउन हुए। तो मुझे ये समझ में आया कि मतलब एक अलग सा शब्द भी लोगों के लिए कितना चुनौतीपूर्ण हो जाता है। तब फिर मैंने तय किया कि अब जो भी हो जाए अब मैं इस एमफिल को कहीं ना कहीं अपने कुड़ुक से ही ले जाके जोड़ूंगी जो मेरा आदिवासी समुदाय से है। तो फिर मैंने अपना जो मैंने फाइनली मैं एंटर कर पाई एमफिल में और फिर वहां पे मैंने प्रपोजल बनाया लील खोरा खेखिल, जो लील खोरा खेखिल कुड़ुक में जिसका अर्थ होता है नीली धरती के है। तो ये 2600 लोकगीतों का एक कलेक्शन था जो आर्चर और एफान वगैरह ने मिलकर के, धर्मदास लकड़ा वगैरह ने मिलकर कंपाइल किया था और 2 वॉल्यूम में ये बुक थी। तो इसमें फिर मैंने उसको टाइटल भी मैंने बिल्कुल बनाने की कोशिश की, कम से कम इन लोगों के पास कुछ वर्ड्स तो मेरे जाए, और मैंने टाइटल रखा लील खोरा खेखिल में कुड़ुक स्त्री की छवियां। मैंने उनको कुड़ुक वर्ड से भी इंट्रोड्यूस कराया और उस लील खोरा खेखिल वर्ड से भी, और उसके बाद फिर जो मैंने पूरा एनालिसिस रखा कि मेन स्ट्रीम के जितने फोक सॉन्ग्स मिल रहे होते हैं और जो आदिवासियों के फोक सॉन्ग्स मिल रहे होते हैं उसमें वुमेन कैसे अलग है वो वुमेन, जेंडर से एक यूनिटी हम बना लेते हैं लेकिन कैसे वो मेन स्ट्रीम की वुमेन का जो फोक सॉन्ग्स में जो नैरेटिव और गाने उभर के आते हैं, जो वो चाहती हैं, जो वो निकालती हैं, उससे आदिवासी वुमेन की अपेक्षाएं बिल्कुल सिमिलर हैं, डिफरेंट हैं। तो उसका मैंने पर्टिकुलर 2600 लोकगीतों का अनुवाद अपनी मदर से करवाया क्योंकि मैं उस पीढ़ी से बिलोंग करती हूँ जहाँ पे हम लोगों को हिंदी और अंग्रेजी में ढकेल दिया गया था, वहां पे हमारे परिवार वालों ने ये चुना था कि मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन बच्चों के लिए नौकरी पाने के लिए और दुनिया में सर्वाइव करने के लिए हिंदी और अंग्रेजी है, तो कुड़ुक और मुंडारी घर में बोलने की जरूरत नहीं है। तो मेरे पापा मुंडारी स्पीकिंग थे और मेरी माँ उरांव स्पीकिंग थी, लेकिन उन दोनों ने अपनी दोनों भाषाओं को छोड़कर के हम लोगों के लिए हिंदी का चुनाव किया और यही वजह है कि आज हम अपनी भाषाओं से ना सुना ना बोला तो हमें नहीं आता है, हम लोगों ने छोड़ दिया। और ये भाषाओं को मारने का एक बहुत बड़ा बहुत अच्छा सा हथियार है और उन लोगों ने मारने की जो कोशिश की हम लोगों ने बहुत आसानी से सुना है, किसी समाज को खत्म करना हो उसकी भाषाओं को खत्म कर दो, और ये बहुत हद तक आदिवासी भाषाओं के लिए बहुत सक्षमवान है। अगर हम हिंदी में या अंग्रेजी में बैम्बू शूट बोल करके बहुत सारे मेन्यूज पाते हैं, थाई मेन्यूज या नॉर्थ ईस्ट के मेन्यूज में, तो वो हमारे हमारे झारखंड में संधना वर्ड उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है जो
बैम्बू शूट के पर्याय तो बना देते हैं, लेकिन अगर बैम्बू शूट बच्चों को, मैं बोलूं कि बच्चे बांस का पेड़ एज्यूम कीजिए और उसको खाने का कोशिश कीजिए, तो आप किस हिस्से को खा सकती हैं वो सोचिए। तो बच्चे मेरे दांत में अंगुल चबाना शुरू कर चुके थे और बोल रहे थे कि मैम बांस का ना फल होता है, ना पत्तियां होती है, ना उसका कुछ स्टेम ही होता है जिसको खाया जा सकता है। तो ये नॉर्थ ईस्टर्न लोग क्या बैम्बू शूट के नाम पे खाते हैं? अब उसको मैं ट्रांसलेशन करके मैं उसको बोल दूं कि बांस को वो खाते हैं तो इससे काम नहीं चलने वाला है। संधना एक लिटरली मेजर प्रोसेस है। जिस तरीके से आटे से आप चपाती बना लीजिए, पूरी बना लीजिए, पराठा बना लीजिए, ब्रेड बना लीजिए, आपकी कई अलग अलग चीजें हैं, उसको आपको एक्सप्लेन करना पड़ता है। वैसे ही ये हमारे लिमिटेशंस है कि आप हर एक चीजों का अनुवाद के माध्यम से आंसर्स नहीं पा सकते हैं। तो ये एक संदर्भ था जिस पर कि मैं आपको बात करना चाह रही थी। दूसरा, मैं एक आपको 90 के दशक में आदिवासी एक्टिविज्म में बहुत बड़ा नाम थे पीडी शर्मा, उनकी जब पहली पुस्तक आई थी जिसका नाम पगडंडी से लेकर के कुछ है, मैं लास्ट का टर्म याद नहीं कर पा रही हूँ, जिसको कि आप लोग ढूंढ पाएंगे, बीडी शर्मा की फर्स्ट बुक। तो बीडी शर्मा एक आईएएस ऑफिसर थे और उन्होंने आदिवासियों के बीच में पोस्टिंग पाई लंबे समय तक, और उन्होंने जो आदिवासियों की स्थितियां देखी उसके बाद उन्होंने तय किया कि मुझे एक सिविल सर्वेंट होने के नाते बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस है जो मैं कभी नहीं कर पाऊंगा इन आदिवासियों के लिए। तो उन्होंने रिजाइन किया और आदिवासियों के लिए काम किया, और पेसा को लागू करवाने में उनका मेजर रोल है। पूरे इंडिया में पेसा के लिए हम बीडी शर्मा को याद भी करते हैं। तो उनकी एक पुस्तक में जो पगडंडी से जो पुस्तक है उसका एक मैं हवाला देना चाह रही हूँ। उसमें वो अपना एक्सपीरियंस बता रहे हैं कि मैं कभी भी लिखना नहीं चाहता था क्योंकि मुझे मालूम था लिखूंगा तो उसको पढ़ने वाला कौन है, उसको एक प्लेजर के तौर से लेने वाला कौन है। जिसके लिए मैं लिख रहा हूँ उसके लिए वो कोई भी मायने की चीज ही नहीं है। आदिवासी पढ़े ही लिखे नहीं है, मैं उनके बारे में किसी और को लिख करके किसी और को इंटरटेन क्यों करूँ? तो उनका आइडिया ऑफ राइटिंग था कि मैं कभी नहीं लिखना चाहता था, लेकिन बहुत आग्रह के बाद किसी को लगा कि नहीं, जो इन आदिवासियों के साथ सॉलिडरिटी के तौर पे खड़े होना चाहते हैं, उनके साथ में आके उनके क्वेश्चंस को रेज करना चाहते हैं, उनके लिए आपको लिखना चाहिए। तो वो पहली बार लिखते हैं और उस पहली पुस्तक में जो उनका पहला चैप्टर है, उस चैप्टर में वो बात करते हैं कि एक आदिवासी के साथ में वो थोड़ा सा किसी एक पर्टिकुलर जगह से किसी गाँव में जा रहे हैं और बीच में एक शहर पड़ता है। तो फिर बातचीत का क्रम जारी है, कार में दोनों बैठे हुए हैं, बीडी शर्मा और वो आदिवासी, और बीडी शर्मा बोलते हैं कि अच्छा तो इस बार धान का क्या रेट हुआ है तुम्हारे तरफ, थोड़ा सा हमें आइडिया दे दो। तो वो आदिवासी सुनता है, बोलता है धान बेचने की चीज होती है? वो इस सवाल को उस पर लेता है और फिर बीडी शर्मा हकबका जाते हैं कि ये क्या सवाल है, मैंने कैसे ये पूछ दिया। और जो जवाब उसको मिला वो सुन के बहुत दंग होते हैं। फिर एक शहर को गुजरता है, बहुत बड़ी बड़ी इमारत दिखती है, तो वो बोलते हैं तुम इस तरह की बिल्डिंग्स लेना चाहोगे, तुम इसमें रहना चाहोगे? वो देखता है, बोलता है कि ये इतनी बड़ी है, इसकी जरूरत तो मुझे बिल्कुल नहीं है, तो मैं इसे क्यों लूं, जिसका मैं मेंटेन नहीं कर पाऊं, जिसकी मेरी जरूरत ही नहीं है, वो मैं क्यों लूं? तो इससे भी बीडी शर्मा एकदम सॉफ्ट, उनका नजरिया ही बदलता जा रहा है, धान बेचने की चीज है, बिल्डिंग में रहोगे तो नहीं, क्या जरूरत है इतनी बड़ी जगह की। और तीसरा वाक्य बीडी शर्मा उसी पहले चैप्टर में शेयर करते हैं, वो कहते हैं कि वहां का जो एजुकेशन सिस्टम है कैसे आदिवासियों के लिए ना काफी है, उसका वो एग्जाम्पल देते हैं। वो बताते हैं कि दो दोस्त हैं और दो दोस्त आपस में बातें कर रहे हैं, और दो दोस्त क्या आपस में बातें कर रहे हैं, तो एक स्कूल गया है और एक जो स्कूल नहीं गया है। ये लोग आपस में स्कूल खत्म होने के बाद मिले हैं शाम के समय में, और ये दोनों आपस में बात कर रहे हैं। तो वो बोला अच्छा अच्छा आज स्कूल में क्या हुआ? तो वो बोलता है कि आज मैंने स्कूल में ये सीखा, तोता हरे रंग का होता है। बस इस लाइन को पूरा दिन उसने रटा, लिटरली रटा, और सिर्फ तोता हरे रंग का होता है, तो ये उसने पढ़ा और बोला कि ये मैंने सीखा आज। तो बोला ओके ओके, तुमने क्या किया? दूसरे से पूछा। तो वो क्या बोल रहा है कि मैं स्कूल तो नहीं गया था ना, तो कहीं पे जाकर के मछली मार रहा था, तो मेरी एक दोस्त जो वो सुगिया है ना, वो आई और फिर उसने मेरा ना जाल रखा हुआ था वो लेकर के भागने लगी, भागते भागते मैं उसके पीछे भागते रहा, और फिर हम लोग जंगल में उस जगह पे गए जहाँ पे हमने एक पेड़ के नीचे एक चूहे को अंदर जाते हुए देखा, और उस चूहे को निकालने में हम लोगों ने उस जो टूटा हुआ पेड़ का दरख्त
था उसमें बहुत नीचे तक खुदाई की, उस चूहे को निकाला, उसको भुना, उसको खाया, और फिर उसके बाद फिर हम लोग खेतों की तरफ गए, वहां पे जो भी काम था वो सब हम लोगों ने किया, और उसके बाद फिर हम लोग अखड़ा तक पहुंचे, गांव के अखड़ा तक में, तो वहां पे किसी का बारात जाने की तैयारी थी, तो हम लोग वहां पे खूब नाचे गाए और पूरा दिन हमने ये किया। और इसी बीच में हमने एक तोते की बहुत बड़ी सी लंबी सी चेन देखी, और ऐसा सुगा का जो मेजर ग्रुप था वो हमने आज तक जीवन में नहीं देखा था। तो ये बात, तो अब जो स्कूल जाने वाला बच्चा है वो सोच रहा है कि मैंने जाने के बाद जो सीखा वो ये सीखा, और जो स्कूल नहीं जाने के बाद जिसने जो सीखा और उसने जब उसके पूरे मछली पकड़ने से लेकर की जितनी एक्टिविटी उसने शाम तक की थी उसमें सुगा भी शामिल था, उसमें चूहा भी शामिल था, उसमें उसकी दोस्त भी शामिल थी, उसके कार्यकलाप भी शामिल थे, तमाम चीजें, तो वो एकदम सोचने में लग गया। फिर वो बोलता है मैं भी कल से नहीं जाऊंगा स्कूल। तो ये जो एक भाषा जो हम नहीं जानते हैं, जिससे हमारा कोई कनेक्शन नहीं है, और जिसको वो हर दिन देखता है सुगा की कौन से रंग का होता है, लेकिन उसके लिए सुगा वर्ड उसकी भाषा में कुछ और है, लेकिन वहां पे तोता हरे रंग का होता है, इस लाइन के साथ उसने अपना पूरा पाठ्यक्रम खत्म किया एक दिन का। और उसके बनिस्पत जो दूसरा व्यक्ति है उसने क्या कुछ किया वो सामने रख के बीडी शर्मा ये बताना चाह रहे थे कि हमारा जो करिकुलम है, हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है, ये किस तरीके से एक स्वाभाविक से जिंदगी को खत्म करके एक रेस में बदल रहा है, जहां पे कोई टेस्ट नहीं है, जहां पे कोई इंटरेस्ट नहीं है, और वो एक जो बच्चा डिसाइड करता है कि नहीं कल मैं स्कूल नहीं जाऊंगा, ये रेजिस्टेंस, ये एक भागना, हम लोग इसको ड्रॉप आउट बोल देंगे, वर्ड जो हम यूज करेंगे ड्रॉप आउट बोल देंगे, लेकिन जो हासिल होता है वो दैनिक जीवन को जीने की तमाम चीजें, जो धूमकुड़िया में हम लोगों की बात आकृति ने की थी, वहां पे बहुत तरह के एजुकेशन थे, वहां पे लिविंग स्किल्स सिखाए जाते थे, वहां पे एक टीन एज से लेकर के जब तक वो शादी नहीं कर लेता है, कर लेती है, दोनों के लिए एजुकेशन सिस्टम है। यहाँ पे हम लोगों के पास ये नहीं है कि हाँ आप वुमेन को अलग से सिखाएंगे, मेल को अलग से सिखाएंगे, क्योंकि सोसाइटी अलग नहीं है, लेकिन हमारे पास कॉन्सेप्ट है स्कूल के, बॉयज स्कूल होगा, गर्ल्स स्कूल होंगे, गर्ल्स कॉलेजेस होंगे। मैं खुद एक गर्ल्स कॉलेज में पढ़ाती हूँ, और मैं 4 घंटे बच्चों को मेल से अलग रख करके मैं क्या पालूंगी। तो इस पूरे सो कॉल्ड जो मिशनरी स्कूल में भी कॉन्वेंट स्कूल्स भी गर्ल्स स्कूल्स हुआ करती रही है बहुत लंबे समय तक, को एजुकेशन को दूर रखा गया है, तो आदिवासियत के पास बहुत चीजों के आंसर्स थे, उसके रिवाइवल की चीजें की जरूरत है, जो फैक्ट्स और जितने भी डाटाज है उसको हम लोग वाकई जो सर्विंग रूलिंग क्लास है उसके अकॉर्डिंग ही हम लोग नैरेट करने की कोशिश कर रहे होते हैं। फोक के पास जाना पड़ेगा, फोक के पास अपने आंसर्स हैं, जिसको कि हम लोगों को खुद से रियलाइज करके उसको कलमबद्ध करने की जरूरत है, और उसको बंद नहीं करने की जरूरत है। मुझे लगता है हर एक चीजों के हम लोगों MS घुरे ने लिख दिया कि सॉरी GS घुरे ने कि आदिवासी तो आदि हिंदू है, निम्न हिंदू है, ये सब एक्सेप्टेबल नहीं होना चाहिए। लिख देना से मात्र सब चीजें वैलिड हो जाती हैं, बाइबल कुरान और तमाम तरह के ग्रंथ वैलिड हो जाते हैं, ये नहीं है। तो हम लोगों को विचार करना पड़ेगा जिसमें सहिष्णुता हो, जो सामंजस्यता की बात करती हो, जो आने वाली पीढ़ियों को कुछ देने की बात करती हो, वो आदिवासियों के पास है। डेफिनेटली, लाइक थैंक यू सो मच नितीश। आई थिंक लाइक वी फॉरगेट समटाइम्स कि जो भी हम इतनी थ्योरीज और फिलोसफीज अबाउट मार्क्सिज्म, कम्युनिज्म, सोशलिज्म, ये सब जो भी पढ़ते हैं कि यू नो इन आर क्लासेज एंड गेट आर डिग्रीज, वी फॉरगेट दैट आर नॉलेज सिस्टम्स, आदिवासी नॉलेज सिस्टम्स हैव ऑलरेडी ऑलवेज इनकॉर्पोरेटेड दोज आइडियल्स, राइट? लाइक वेन वी से कि ये अनाज को भी बेचा जाता है क्या, तो ये नॉलेज हमें कॉलेज में आके आती है कि मतलब खाना या फिर हेल्थ केयर या ये सारी जो भी चीज़ें, ये एसेंशियल चीज़ें, इनको बेचा नहीं जा सकता। एजुकेशन जैसी चीज़ को आप बेच नहीं सकते, इट्स अ ह्यूमन राइट टू हैव दीज थिंग्स। सो आई थिंक अ लॉट ऑफ टाइम्स वी इग्नोर दोज, एंड दैट्स वाई आर कंसर्न आर द वे इट इज, दैट हाउ विल वी सेव अवर लिटरेचर। सो थैंक यू। Yeah, people have to forget that Adivasi communities, these are self-sustainable communities. We don't need an outside factor to help us flourish. We have everything. All we need is proper transmission, proper accommodation of the knowledge system that we have. We need the center and state support in
crushing what we already have in the society. And that is the only way we could look after our ecosystem. We could transmit those education to the upcoming generation. Definitely. Like, I think the way we have defined development has been very exclusive of these communities. So my next question is a little different from the course of the discussion, and it's about so there is a common perception ki jo students rehte hain JNU mein, DU mein, TISs jaise institutions mein, publicly funded institutions mein, they're a waste of public funds, they're a waste of tax. Why is it that a nation that is built on ideals of, you know, azadi, matlab freedom vagera, aise hi desh mein agar aap kal azadi ke nare laga doge to aap pe UAPA matlab ke charges lag jayenge aur aapko jail mein dal diya jayega for an infinite amount of time. So how has this narrative found an acceptance with the people of India? And that's my next question. Akriti, would you like to pick it up? Yeah. जब हम UAPA की बात करते हैं तो UAPA problematic कब बना? UAPA problematic बना 2019 में, ठीक है? 2019 में जब एक individual को भी terrorism का टैग लेबल करके आप उसे अरेस्ट कर सकते हैं, 180 डेज तक उसे डिटेन कर सकते हैं. यहाँ पर ही हमसे फ्रीडम ले ली गई. जितने भी UAPA में अभी तक लोग अरेस्ट हुए हैं उसमें से काफ़ी स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट एक्टिविस्ट, स्टूडेंट लीडर्स, जो लोग सेंट्रल गवर्नमेंट से अग्री नहीं करते हैं उनके आइडियोलॉजी को लेके. सो CANRC के टाइम हमने देखा कि ये बहुत ज़्यादा हो रहा है. तो जब हम CANRC की बात करते हैं, CA डायरेक्टली टारगेट करता है मुस्लिम पॉपुलेशन को. जब वो NRC के साथ हो जाता है तो वो सबको को टारगेट करता है जिनके पास कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं है उनका फैमिली का. जैसे हम आदिवासी समाज की बात करते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया कि हमारे में सब चीज़ ओरली ट्रांसमिट होता है. हमारे यहाँ पेपर वर्क कुछ नहीं था. जो हमारा प्रॉपर्टी भी है वो वन जनरेशन टू द अदर ओरली ट्रांसमिट होके आ रहा है. इफ आई एम नॉट बीइंग एबल टू शो की आकृति, आई थिंक दैट इज अ कनेक्शन नेटवर्क इश्यू. Can anyone else hear Akriti? No. Deep. Yeah. Ask something. She's. Yeah. Deepthi, would you like to take up that question about how students have been demonized as a community? Oh, Akriti is back with us. Okay, sorry. No problem. Please continue. UAPA mein hamare teen rights, fundamental right ko restrict kar diya jata hai. That is freedom of speech and expression, right to assemble, right to form association and union. Am I audible? Yeah, you are. Yeah. So, as a student, हमें universities में जाते हैं जब especially universities like JNU, DU, TISS हो गया, हमें यहाँ exposure मिलता है. हमें पता चलता है कि हमें अब हम एक नागरिक हो गए हैं, समझदार नागरिक हो गए हैं. हमें अपने हक के लिए लड़ना होगा. अगर कल आज मेरे साथ अगर कुछ अन्याय हो रहा है तो कल तुम्हारे साथ भी वो अन्याय होगा. और ये अंडरस्टैंडिंग हम उस टाइम डेवलप कर पाते हैं. यूनिवर्सिटी स्पेसेस हमें ये कॉन्शियस स्पेस देता है कि हम अपने राइट्स एक्सरसाइज कर पाए. लेकिन गवर्नमेंट इज सो थ्रेटेंड कि उनका जो कॉन्सेप्ट है टू कन्वर्ट इंडिया इनटू अ हिंदू राष्ट्र, ये नहीं होगा. इसके लिए दे हैव बीन ट्राइंग टू इम्प्लीमेंट डिफरेंट एक्ट्स, दे आर ट्राइंग टू पास ऑन डिफरेंट बिल्स. तो जब CANRC का टाइम आया था तब हमने देश भर में देखा कि कैसे स्टूडेंट्स दे हैव बीन प्रोटेस्टिंग.
बिकॉज उनको भी समझ में आ रहा था कि CANRC अगर साथ में पूरे देश में लागू हो जाएगा तो ये माइनॉरिटीज को कैसे टारगेट करता है. हमारा जो गवर्नमेंट है वो अभी एक हिंदू राष्ट्र की मांग कर रहा है. लोगों को लग रहा है कि जो लोग हिंदूज हैं दे विल बी सेव्ड अगर ये एप्लीकेबल होता है तो. लेकिन हम भूल जाते हैं कि अभी जो एक सेक्शन को इन्होंने टारगेट किया है, ये सेक्शन के साथ डील करने के बाद वो तुरंत दूसरे सेक्शन के पास आएंगे, उनको डील करेंगे, देन द थर्ड सेक्शन. इवेंचुअली वो लोग बाद में अपनी ही हिंदू कम्युनिटी में वापस कास्ट सिस्टम लाएंगे, वापस वही ऑपरेशन होगा. सो हमारे जैसे यूनिवर्सिटीज में हमें बस स्पेस मिल जाता है टू डिस्कस, टू रेज अ वॉइस. और जब हम हम जैसे हम जब कॉलेजेस में रहते हैं तो हम बच्चे ही रहते हैं, 21-20-24 साल के बच्चे. ये लोग ऐसे लोगों से, ये लोग पॉलिसी मेकर्स से आर्ग्यू कर रहे हैं कि उनका थॉट प्रोसेस गलत है. ये बात आ जाती है हमारे जो संस्कृति में है कि जो बड़े बोल रहे हैं दैट इज ऑलवेज राइट. वी डोंट हैव दैट अथॉरिटी टू क्वेश्चन. हमें स्कूलिंग में भी यही सिखाया गया है. हमारा जो फैक्ट्री स्कूल का कॉन्सेप्ट है जहाँ पर हम क्वेश्चन नहीं कर सकते, हमें वही सिखाया गया है. यूनिवर्सिटी स्पेसेस में आके हमें वो स्टैंड मिल जाता है कि हाँ अब हम स्टैंड ले सकते हैं, अब हम बोल सकते हैं कि क्या सही है क्या गलत है. जब हम स्टैंड लेते हैं तो इनका जो फैक्ट्री स्कूलिंग में इन्होंने जो हमें जो अपब्रिंगिंग हमें दिया है, जो हमें आइडियोलॉजी जो हमारे ऊपर थोपी है, वो इस स्पेस में कंटिन्यू नहीं हो पाती है. तो ये इनके लिए एक प्रॉब्लम हो जाता है. Definitely. In the sense that, and we can also see that there is a, you know, underfunding of public universities right now, which is also directly related somewhere or the other. Public universities mein funds isliye nahi diye ja rahe hain because these are spaces where students actually begin to learn how to resist, how to dissent. So, so that's. See, I feel studying in BHU taught me that we get enough funding. The universities get enough funding to provide us with all the necessary things that we need. But ye university administration ka jo politics hota hai, uske karan bhi people suffer. Because of one group of people think that they have the authority or the power to manipulate the funds, the taxpayers' money. Unka ek डिसीजन के कारण पूरा यूनिवर्सिटी सफर करता है, पूरे बच्चे सफर करते हैं, एक पूरा पॉपुलेशन सफर करता है. Definitely. So there are a lot of questions right now that I have, but because there isn't enough time, I would just like to ask Deepthi about, you know, you've made it into Cambridge and congratulations on that. But, you know, it's so hard for students from a certain type of backgrounds, marginalized backgrounds, to get into these universities. Or, you know, even if we get in, how to, the entire procedure of it is so, you know, centric to for Savarna students. And so how was your journey towards getting into Cambridge? Yes, thank you. Well, this is a tough process and a journey. When I was in TIS, I had a flatmate who was applying for to Geneva for her masters, and us samay pe being an Adivasi, or fir jo coming from a marginalized community, we are taking steps, and hamare liye like getting out of the place that we are in and coming to a different city, that itself is a process of mobility. But we also need to continue going higher and higher, because these are the spaces, the bigger at the national level, at the global level, bahut sari factors which shape our the Adivasi politics even at the local level. Matlab jo companies UN which level pe policies bana rahe, that is what impacts us at the ground level. So it is very important. And well, one of the important thing is that
there is a severe lack of social and cultural capital जो एक होता है not just about cost, not just about financial restrictions, but also the process to know कि how would I apply, what are the universities that I apply to, what is the process. ये सारी questions इतने difficult हो जाते हैं and in lack of any cultural capital, one gets so demotivated to apply that you rather you do not apply. And while I was in 2019 when I was about to complete my post graduation, another friend of mine, she was also a tribal, and we were discussing what our future plans are. तो मैंने उसे बताया कि आई वुड लाइक टू अप्लाई अब्रॉड एंड शी सेड कि आर यू श्योर एंड आई सेड कि यस एंड आई टोल्ड हर कि आई इनफैक्ट एनकरेज्ड हर आल्सो टू अप्लाई आई टोल्ड हर कि पीपल गेट सो डीमोटिवेटेड दैट मोस्ट ऑफ द पीपल डू नॉट अप्लाई ओनली दे थिंक दैट इट्स सो डिफिकल्ट बट एंड अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट इन of course these institutions at a higher level I reflected that there is a severe lack of there is very much inequality, the kind of inequality we face in Indian education system that is based on merit. Most of the scholarships that I was applying for, they required the basis on which they judged whether to give scholarship or not, whether to fund their education, it was purely on the basis of merit. How many internships you have done, which are the places you have worked with, which kind of institutions you have interned or worked with. It is very easy for a upper class and urban fellow to easily get internship at national and very big places, but the people who do not have knowledge about this, they will be stuck with some local organization, some NGO, which no one would know about. So these kind of things make a lot of difference. So education and what we consider, like what I said, ki on what basis we evaluate the students, that is very important, rather than evaluating on in respect with the larger population, they need to be judged on their own basis ki wo kahan se kahan tak aaya hai, how much achievement have they, what progress they have made. So I would like to encourage my Adivasi, Dalit, Bahujan fellows, trans people with different abilities, and in fact everyone, that take the opportunity and go ahead with it, because education definitely, while it does through various ways hamper us, but it also provides us a lot of opportunity. Yeah, definitely. I think it can be very discouraging to apply to these universities in the absence of any kind of, you know, social networking, because there are so many things going on with the application, the finances, the scholarships. So thank you so much, Deepti. Nitisha, main aapse matlab jaane se pehle koi bhi kuch bhi parting words agar aap kuch kehna chahe to. मुझे जो कहना था, मुझे लगता है हम तीनों ने बातचीत के दौरान और आपके क्वेश्चंस ने मिल करके कलेक्टिवली एक क्लबली सारी बातों को कम्युनिकेट कर दिया है. मुझे लगता है सिर्फ मैं एक बात यहाँ पे जोड़ना चाह रही थी कि जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 लाया गया है हमारे बीच में और उसके इम्प्लीमेंटेशंस की योजना है, वो बहुत घातक है और खासकर कि जो मार्जिन कम्युनिटी के लोग हैं उनके लिए तो ये एक मेजर, फिर से एक मेजर बैरियर और रेस्ट्रिक्शंस लेकर के हमारे बीच में आ रहा है. और जिस तरीके से अभी एक पैंडेमिक सिचुएशन में भी गवर्नमेंट जिस तरीके से एक अपॉर्चुनिस्ट की भूमिका में दिखाई पड़ रही है, उसको आज भी ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेशन की जो प्रोवाइड करने की कोशिश होनी चाहिए थी, हॉस्पिटल्स की प्रोवाइड करने की कोशिश होनी चाहिए थी, इन बेसिक चीजों को पूरा न कर पाने वाली सरकार से हम लोग शिक्षा जैसे एक लीजर इक्विपमेंट को चाह रहे हैं कि वो
मतलब हम लोगों के लिए भी अवेलेबल कराए. तो आदिवासियों के लिए या किसी भी आम जन के लिए शिक्षा को हम लोग बार बार एक बेसिक राइट्स बोल रहे हैं, एक रेगुलर मतलब बहुत ज्यादा संजीदगी से पाए जाने वाला चीज बोल रहे हैं. लेकिन इसके बावजूद भी जो सत्ता की कोशिशें हैं वो बार बार स्कॉलरशिप्स को कट करके हर एक बजट में डिस्ट्रॉय करके या जो स्पॉन्सर्स जो बजटिंग के एलोकेशंस हैं उन एलोकेशंस का लोगों तक नहीं पहुंच पाना. अभी दीप्ति जा रही है, हमारे यहाँ झारखंड में मरंग उनके स्कॉलरशिप निकला हुआ है. उस स्कॉलरशिप के बारे में अगर हम बात करें तो वहाँ पे पीएचडी के लिए प्रोविजन नहीं है, वहाँ पे मास्टर्स और एमफिल तक के लिए अपॉर्चुनिटीज है बट पोस्ट डॉक्टरल और पीएचडी को इंक्लूड नहीं किया गया है, या उसके कोई पर्टिकुलर डेडलाइंस नहीं दिए गए हैं कि जो आपको जिन यूनिवर्सिटीज में एडमिशन लेना है वहाँ पे हम गवर्नमेंट के तरफ से जो असिस्टेंस पा सकते हैं वो बहुत ही कुछ अश्योर्ड नहीं है. बहुत सारे लोग अप्लाई कर लेते हैं कि कहीं ना कहीं एक आदिवासी राज्य में एक आदिवासी मुख्यमंत्री का होना और तमाम चीजें से एक माहौल बनता है कि थोड़ा सा लोग होपफुल होते हैं. लेकिन जो उस सत्ता में कुर्सी में आते हैं और उसके इर्द गिर्द जो एक गिद्धों का पूरा सिचुएशंस क्रिएट होता है वो आपको अपने लोगों के लिए काम करने देने से रोकता है. नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के भी बहुत लुभावनी सारी बातों के बावजूद भी इसमें उसमें इतने लूपहोल्स हैं कि जो हम लोग गलती से अभी हार्डशिप में अब्रॉड की कुछ यूनिवर्सिटीज में पहुंचे हैं या इंडिया के एक बेस्ट यूनिवर्सिटीज सो कॉल्ड बेस्ट यूनिवर्सिटीज में पहुंचे हैं, इन यूनिवर्सिटीज तक को लोग बोल रहे हैं कि ये आप आखिरी पीढ़ियां हैं. क्योंकि आने वाले समय में मैं झारखंड के एक बहुत रिनाउंड एक्टिविस्ट हैं जेवियर डायस करके, उन लोगों ने फेसबुक में एक बार पोस्ट लिखा कि मतलब जो वाकई एक्टिवली स्टूडेंट्स कम्युनिटी से लोग दिखाई पड़ रहे हैं इन इंस्टीट्यूट में जो काम कर रहे हैं जिनमें वो अपना भावी नेता देखने की कोशिश कर रहे होते हैं, वो बोल रहे थे इस बात को 2017-18 में ही जब पर्टिकुलर एक गवर्नमेंट आती है और उनके जो एजुकेशन पे हमले या ऐसा कोई पेड़ ही नहीं छोड़ा इन लोगों ने जहाँ पे कि हमले नहीं है. उससे पीछे की सरकारों के पास ये हमले थे लेकिन इतने नुकीले और इतने तुरंत से अफेक्टेड आप हो जाएंगे ऐसा नहीं था. कांग्रेस ने भी बहुत बुरा किया है आदिवासियों के साथ लेकिन बीजेपी का जो टारगेट है वो बहुत क्लियर कट है कि हम इनको एग्जिस्टेंस ही नहीं देंगे, हम बस इनको इतना ही सर्वाइव का मौका देंगे. और मैं तो कह सकती हूँ इस पैंडेमिक में जो 3.5 लाख के करीब हम पहुंचने जा रहे हैं जो डेथ्स हुए हैं ये रिकॉर्डेड डेथ्स हैं, उससे बियॉन्ड कितने डेथ्स हैं जो अनरिकॉर्डेड रह गए होंगे. हमने आराम से 10 लाख के करीब की आबादी अपनी खोई है और जो इस जल जंगल जमीन और जनों के पैरोकार हैं जो उसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं अपने बहुत सीमित संसाधनों की उपयोगिता से, उस समाज के बीच में आप उनको सर्वाइव करने के भी चीजों को नहीं करने दे रहे हैं. तो मुझे लगता है कि हमारे पास ये सवाल एक स्टूडेंट होने के नाते एक टीचर होने के नाते हमेशा से एक डायलॉग एक नेटवर्क का डिमांड करता है. और इस आयोजन के लिए जो परिवर्तन है अपना है हसन है आप हैं और बहुत सारे लोग जिन लोगों ने भी इस आयोजन को एक प्लेटफॉर्म दिया, तो मुझे लगता है ये कहीं ना कहीं एक मसाल बनेगा या हम लोग उस तरह से काम करने की कोशिश लगातार बढ़ेंगे. दीप्ति अगर कैम्ब्रिज पहुंच रही है तो वो अगली बार कोशिश कर रही होगी कि मैं अपने जैसे और 10 लोगों को कैसे वहां तक पहुंचाऊं, या ये एक मोटो एक इंटेंशन हम लोगों के बीच होना चाहिए. उसने बहुत क्लियर कट कहा जेएनयू में भी पहुंचने वाले लोगों के पास ये एजेंडा होता था या आपस में हम लोग जेटीए से एक ऑर्गेनाइजेशन था जिसमें बात करते थे कि हर गर्मियों की छुट्टियों में हम लोग जाएंगे तो अपने यहाँ लोगों को मोटिवेट करके उनको गाइड करके उनको प्रॉपर असिस्टेंस करके उनको यहाँ तक का रास्ता दिखाएंगे. तो ये एक दूसरे को सहयोग की भावना अपार्ट फ्रॉम आपका रिलीजन क्या है अपार्ट फ्रॉम आपका जेंडर क्या है आपकी कम्युनिटी क्या है इससे बाहर आकर के एक यूनिटी तो बनाने की जरूरत बनती ही बनती है. और सरकार जो क्वेश्चनेबल है उस पर हम बातचीत करते रहेंगे और इनके हल खोजने के भी प्रयास करने की ओर बढ़ रहे होंगे.
Definitely. Thank you so much, Nitisha. I think it was a great session. A lot of the things about how we perceive education, even for me personally as a student, a lot of it changed in the past 1.5 hours. So thank you so much for that. Thank you, Hasan. Thank you, Apna, for this session. And once again, thank you to all of the panelists for giving us such a, these discussions are very rare to come along, but it's important that these discussions keep happening. Until and unless we are talking about it, there is a way to get out of this situation as well. So thank you so much.